अगर आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है तो वाकई में आप लोगों को बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि आप लोगों को फ़ोन आता है तो पता ही नहीं चलता है, क्योंकि आप लोगों को फ़ोन में कुछ ऐसी सेटिंग छेड़खानी हो गई है, जो आप लोगों को फ़ोन में एक सेटिंग छेड़खानी हो गई है, उसी की वजह से आप लोगों का जो फ़ोन है वो रिंग नहीं करता है या नोटिफिकेशन कोई आता नहीं है। तो आखिर ये कैसे हो गया और किस प्रकार से हुआ है, तो वो जानकारी मैं आप लोगों को बताऊंगा। 2 स्टेप में आप लोगों को सॉल्व कर लेना है, बहुत ही अच्छे तरीके से 2 स्टेप में बताऊंगा। तो पहला स्टेप है जिससे आप लोगों को अपनी जो रिंगटोन नहीं बज रही है उसका सेटिंग कैसे ऑन करेंगे। तो इससे पहले आप लोगों से मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें। नए हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर देना। तो दोस्तों, आप लोगों को मैं बता दूं कि सबसे पहले आप लोगों को जो पहला स्टेप है वो पहला स्टेप क्या है कि ऊपर से स्वाइप करना है और यहाँ पर सर्च कर लेना है आपका कि डू नॉट डिस्टर्ब ऑन तो नहीं है। तो यहाँ से जैसे हम ऑफ कर देते हैं, लेकिन यदि आप लोगों का कोई क्या रहता है कि यहाँ पर नहीं मिलता है, ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिखाई देता है, तो आप लोग कुछ नहीं करना है, सिंपल सा क्या कर देना है कि आ जाना है आपको अपने सेटिंग में। तो सेटिंग में आ जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों को फिर से कहाँ जाना है, साउंड एंड वाइब्रेशन में ही चले जाना है। यहाँ पर देख सकते हैं आप डू नॉट डिस्टर्ब ऑन है, तो यहाँ से आप भी कर सकते हैं इसे। और यदि यहाँ से भी नहीं आप ढूंढ पाते हैं तो आप लोगों को यहाँ सर्च सेटिंग पर आ जाना है। सर्च सेटिंग पर आ जाने के बाद डू नॉट डिस्टर्ब सर्च कर सकते हैं आप। ये देख लीजिए आ गया, डू नॉट डिस्टर्ब एक्सेस व्हेन डू नॉट इज डिस्टर्ब इज ऑन। तो डू नॉट डिस्टर्ब के बहुत सारे ऑप्शन है, तो वो मैं भी एक नया वीडियो बना दूंगा, उस पर आप लोग देख लेना। तो ये था हमारा डू नॉट डिस्टर्ब का दूसरा ट्रिक और तीसरा ट्रिक, यानी कि 3 चरणों में आप लोगों को मैंने बता दिया है, 3 स्टेप बाय स्टेप में। तो आई होप आप लोगों को पूरा वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, नए हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।